अमित दिल्ली से हमारे साथ। स्वागत है अमित आपका। साहब मेरे को ना ये सर्दी खांसी की प्रॉब्लम है जो 12 महीने रहती है, और जब ये जैसे मौसम चेंज होता है उसमें और ज्यादा बढ़ जाती है, कभी खत्म नहीं होती है। तो बिल्कुल काफी दवाइयां कर ली हैं एलोपैथिक, लेकिन टेम्परेरी रुक जाता है। मतलब नोज रनिंग नोज ऐसे, लेकिन पूरा कंप्लीट कभी खत्म नहीं हुआ। काफी 2-3 साल से ऐसे हो रहा है। एज बताइए बच्चा। एज है 30 साल। तो गर्म पानी पीजिए 5 बार रोज़ाना, या उससे ज़्यादा बार भी पी सकते हैं, तो कोई नुकसान नहीं है। इससे बड़ी राहत रहेगी। और देखिए यूनानी में इसका इलाज है, लेकिन 5-6 महीने करना होगा अगर आप ये चाहते हैं कि इससे पीछा छूट जाए। तो घरेलू नुस्खा भी बताऊंगा और दवा भी बताऊंगा, क्योंकि ऐसे लोग बहुत तकलीफ में, इसलिए मैं दवा भी बता देता हूँ। हालांकि मैं घरेलू नुस्खे ही बताता हूँ। घरेलू नुस्खा बहुत अच्छा है। अगर आप देखिए, एक दवा है अलसी, ये घरेलू चीज़ें हैं। अलसी लीजिए आप, और एक आती है दवा सपिस्तान। अलसी, सपिस्तान और उन्नाब, ये 100-100 ग्राम लीजिए और 20 ग्राम इसमें डालिए। 20 से 30 ग्राम डाल सकते हैं। आपके किचन में पीपलें कहलाती हैं, जो 1.25 इंच की 1.5 इंच की होती हैं। मम्मी से पूछिए अपनी, पीपलें क्या होती हैं। 20-30 ग्राम इसमें मिलाकर पाउडर बनाएं और 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम खाया करें। खट्टी चीज़ें बिल्कुल छोड़ दें, तो 5-6 महीने लग सकते हैं। और दवा बतौर इसमें हम माजून आर केयर, आर फॉर राजस्थान, माजून आर केयर ले सकते हैं। इसे भी सुबह शाम निहार मुँह और सोते वक्त खाना है। गर्म पानी से लेना बेहतर है। अशोक हैं यूपी से। स्वागत है आपका। हाथ पैरों में बहुत सूजन रहती है जी। स्वेलिंग रहती है, हाथ पैर सूजा रहता है जी। एज बताइए आप। हाँ देखिए, हाथ पैरों की सूजन अगर किसी के आए और साथ में मुंह पर भी हो, तो उसको चाहिए कि अपनी किडनी का टेस्ट ज़रूर कराएं। ये सूजन ऐसे ही नहीं आती, इसमें कहीं ना कहीं आपकी किडनी प्रेस हो सकती है। और किडनी के फ़ायदे के लिए भी मैं एक दवा बता देता हूँ, लेकिन अगर उसका टेस्ट करा लें तो बहुत अच्छा है आपके लिए। हो सकता है आपकी किडनी की जो गंदगी है, जिसे क्रिएटिनाइन कहते हैं, वो बढ़ गया हो, और उसकी सफाई के लिए एक नुस्खा बड़ा अच्छा है, वो आप बना लें। देखिए, अलसी लीजिए 500 ग्राम और गौन मोरिंगा लीजिए 100 ग्राम। अलसी को थोड़ा सा भून कर गौन मोरिंगा के साथ पाउडर बनाएं और रोज़ाना 1 चम्मच, छोटा चाय का चम्मच, यानी 3 ग्राम के करीब सुबह और शाम खाया करें। इससे आपकी ये स्वेलिंग उतरना मुमकिन है।